सुन के हैरानी होगी, लेकिन आइल ऑफ मैन टीटी की इस रेस में भारत का एक रेसर भी कॉम्पीट कर चुका है। नाम आस्पी बतेना। वो एकमात्र इंडियन रेसर है जिन्होंने रेस सक्सेसफुली कंप्लीट की। और ये सब उस वक्त हुआ जब इंडियन मोटर स्पोर्ट में स्ट्रक्चर, सपोर्ट या कोई ट्रेनिंग सेटअप नहीं था। 1987 में उन्होंने एयर इंडिया से टिकट मांगा, बट उन्हें कोई अप्रूवल नहीं मिला। फिर उनके दोस्त फिरोज और उनकी सिस्टर गल्फ एयर में काम करती थी, उन्होंने ऑफिस में बुलाया और उन्होंने उन्हें ऑफिस बुलाकर टिकट दे दी। आस्पी ने एनएसआर होंडा 250 टू स्ट्रोक ट्विन प्रोडक्शन सीसी बाइक पर रेस की, साथ में सिर्फ एक बेसिक टूल बॉक्स। 1988 में भी उनका एंट्री लिस्टेड था। प्रैक्टिस सेशन में उनका सीरियस एक्सीडेंट हुआ। ट्रीटमेंट में उनके छोटे उंगली का आधा हिस्सा एम्पुटेट हुआ। एसपी के वर्ड्स है, आई हैव डोनेटेड हाफ ऑफ माय पिंकी टू द आइल ऑफ मैन। आइल ऑफ मैन टीटी को फिनिश करने वाला एक ही भारतीय है, आस्पी बतेना। और ये सच उन्हें लेजेंड बना देता है।